जलका नदीर द्वितीय बन्या एबे मध्य कमी नाही। दीर्घ 4 दिन है विपद संकेत उपरे बन्या पानी प्रवाहित होची। तेबे भी वर्तमान समय बस्ता ब्लॉक 10टी पंचायतर पाखापाखि 20 रु अधिक गाँ प्रभावित होता बेले वर्तमान समय अनेक गाँ रास्ता उपर 2 रु 3 फुट उच्चरे पानी प्रभावित होची। अनेक गाँ बाह्य जगत विच्छिन्न होती। लोक मैंने पानी घेर रही। चाष जमी कथा कह चाष जमी हजार हजार चाष जमी वर्तमान समय पानी लहड़ी मारुची। गोटे बन्या कमी नाला बेले दीर्घ 8 दिन तले बन्या आसला से बन्या कमी पानी कमी नाला बेले पुणी थे बन्या आसी जहाँफल लोक मैंने बर्तमान नाई नथिला असुविधार सम्मुखीन होती। पुणी लघुचाप वर्षा ये लघुचाप वर्षा लोक मान डर होची। आम सहित किसी अच्छा माँ अच्छा गोटे प्रतिक्रिया ना कौन कह माँ वर्तमान समय जो बन्या आसला ये बन्या आसला फल कौन सब व्यवस्था आप पहुँची सरकारी प्रशासन तरफ कौन कौन व्यवस्था है? किसी पहुँची नहीं सार किसी खाइबा पीवा किसी पहुँची नहीं। आम तो आम घर होची समुद्र भितर माने बन्या होगी आम घर बुड़ी जाए सब सफा। एवं मुझे जाऊँ दुकान को जगह घर आम हूँ भोगीचक्राई नागाड़ साई आदिवासी साईटा है से मुझे भुजा 2टा आणिकी छुआ मान देवी आम तो सरकार किसी दौना सुविधा योजना किसी ना आप तो देखुं केमती बन माड़ी 2 दिन पूर्व आम केते पानी थी एवं एतिक आम से आम कहे आम कहवा कथाटा हूँ आम भोगी चकुराई नागड़ साई भोगी चकुराई नागड़ साईटा आदिवासी साई से सरकार आमको किसी साहाय्य दो। शुक्ला खाद्य पीवा पानी ये सब कौन पहुँची ना सर किसी पहुँची ना 2 रु 3 थर है बनियाटा तथापि किसी ना एवं सुधा भी आम किसी पाइना नागाड़ साईटा आमको किसी दिया है ना। केते परिवार बसवास करछन सेठी रोज केते परिवार 18 घर अच्छे तथापि 150 भितर हो वर्तमान केही पाई ना ना कहीं पाई ना भोगी माने नागाड़ साईटा कहीं पाई ना। देखो वर्तमान समय पानी घेर नागा साई 18 परिवार रही पाखे प्रशासन पहुँची पारना से मैंने शुखिला खाद्य पीवा पानी ये सब पाई पारना जहाँफल से खबर प्रकाश होती दाबी कर शीघ्र सरकार पाखे पहुँचा दरकार अच्छी। जहाँ बर्तमान कह चाष कथा कह चाष संपूर्ण नष्ट हो जाए। हजार हजार हेक्टर पानी जमी बर्तमान पानी लहड़ी मारी कहीं गोटे बन्या पानी कमी नाला बेले चाष संपूर्ण उजाड़ी एवं जो बन्या आसी चाषीर मेरुदंड पूरापूरी भांगी देती। तेज किसी चाषी प्रतिक्रिया ना कौन कह भाई बर्तमान समय चाष कथा कह ये बन्या कथा कौन कह चाष तो ये 3 थर पड़गला पानी चाष तो किसी ना सब पचि जाइए पचिगला बिहान भी ना आउ किस कर बिल पड़ा पड़ो ये कई फुल फुटब आउ किस कर सरकार जदि चाहिए किसी हम ना ना। देखो तो बर्तमान समय चाष कथा से कहते चाष संपूर्ण नष्ट हो जाए जहाँफल से कि परिवार प्रतिपोषण करेंगे से नहीं बर्तमान चिंतार अच्छा। आज जन मौसा चिंता गोटे प्रतिक्रिया कौन कह मौसा ये बर्तमान समय बन्या आसी कौन कहे ये नहीं ये बन्या तो 4 थर 4 थर बन्या है जहाँ भी बिहन थिला रुआ रुई करते पुणी एथर भी बिहान रुई गला एकर एकर जमी पड़ा पड़ी। प्रशासन जदि किसी चाहिए किसी जदि दब ताने चाषी मैंने किसी उपकृत हे ना ना सरकार कौन कहे दाबी कौन करें किसी आमको देवे देने आम घर चाषबास करवा कि केमी प्रतिपोषण हवा सरकार बुझे। देखो बर्तमान समय जो बन्या आसी जलका नदी में बन्या ये बन्या चाषीर मेरुदंड गोटे प्रकार भांगी देता बेले पुणी थे चाषी हताश होती जहाँफल से खबर प्रकाश कर सरकारी साहाय्य कथा नवेदन करपटे कहवा जो मैंने पानी घेर अच्छे पाखे बर्तमान समय कौन सरकारी सहायता पहुँची पारना शुखिला खाद्य पहुँची पारना कि पीवा पानी पहुँची पारना तेज केते सरकार से पहुँचती से शुखिला खाद्य सहित पीवा पानी व्यवस्था कर चाषी कथा बुझुँच देखा बाकी बालासोर जिला बस्तारू राजेश प्रधान न्यूज़ 7।